बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है मोहम्मद अमीन और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल अलहद टीवी। उम्मीद करता हूँ कि आप सब ठीक ठाक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक ठाक हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह हमारा जो फ्लॉग है माशाल्लाह ज़बरदस्त जा रहा है। अल्हम्दुलिल्लाह आपने कल वज़न देखा, क्या वज़न आया अल्हम्दुलिल्लाह। और FCR तो माशाल्लाह ज़बरदस्त। वज़न तो अपनी जगह पे है ही है, लेकिन FCR माशाल्लाह बहुत अच्छी आई है। तो आज जो हमारे चूज़े का दिन है वो 23वां शुरू हो चुका है, क्योंकि 22 दिन हो गया मुकम्मल। तो करते हैं आज की मज़ेदार वीडियो शुरू। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो लाइक कर दीजिएगा और चैनल सब्सक्राइब कर दीजिएगा। हाँ भी सही सुना। अभी तक रैकर नहीं की? अभी रेकर करेंगे तो बेलचा इसका एक बेलचा तो क्या एक बंदा नहीं कर सकता? नहीं साजू, बेलचे कम देने एक टूट गया था। टूट गया था तो बनवा लेते। वो उसका सूरत हाल ही नहीं बनवाने की, यही छोटा सा था। अच्छा, वो घिस गया? जी ख़त्म हो गया वो। अच्छा, तो कितनी फीट चली है आज 23वें दिन की? 26 बोरी साजू। 26 बोरी सुबह चली है। जी हाँ। और अभी तक मोर्टेलिटी कितनी हुई है सुबह से अभी तक? मोर्टेलिटी 7 है साजू। 7 मोर्टेलिटी है। टाइम क्या हुआ भला? टाइम साजी 11:30। इधर दिखाओ ना, कैमरे में दिखाओ। 11:30। चलो तो दोस्तों, मैं अभी आपको दिखाता हूँ टेम्परेचर भी, कि अभी टेम्परेचर क्या है। तो ये टेम्परेचर है, यहाँ पे 1 मिनट भी कम है। 31 टेम्परेचर और 99 नमी हुई खड़ी है। 99% नमी, इतनी नमी ज़्यादा हो गई है। तो माशाल्लाह चूज़ा देखें कैसे मज़े से बैठा हुआ है। तो ये भी करेंगे रैकिंग। तो मैं चलता हूँ ऊपर वाले शेड में और आपको ऊपर शेड का विज़िट करवाता हूँ। तो आए अब चलते हैं शेड नंबर 2। दोस्तों चूज़ा चेक करें माशाल्लाह। इस वक्त मैं सेंटर में बैठा हूँ, दोनों तरफ एक ही बराबर शेड है, आप देख सकते हैं। तो चूज़ा आपके सामने है। असल में दोस्तों कल सईद आपको पता है ना हर गया था, तो बोतल इसे लग गई थी। तो कैसा लगा कल फिर जब हरे हो? बस ज़बरदस्त लगा। इसी वजह से लगी, उसने पहले मेरे से शर्त है, उसने बोला ये मेरा वजन ज़्यादा है मैं पिलाऊंगा, तेरा ज़्यादा है तो फिर तुम पिलाना। मतलब ठीक है, उसका जो ज़्यादा है तो फिर उसने पिलाई थी। तो नहीं, वो और थी जो कल तो तुमने शर्त लगाई थी ऊपर वालों के साथ, ज़मीर के साथ। मैं उसकी बात कर रहा हूँ। अभी तुमने पिलानी है ना बोतल। वही बात कर रहा हूँ ना साई। उसने बोला था ये मेरा वजन ज़्यादा है तो मैं पिलाऊंगा तेरे को, ये तेरा वजन ज़्यादा है फिर तू पिलाएगा, उसका ऊपर वाले शेड का ज़्यादा आया था। तो आपको पता है ना कि 6 ग्राम ऊपर का वज़न ज़्यादा आया। तो 6 ग्राम में फ़र्क, तो अगर 0.0 पॉइंट भी फ़र्क पड़ता तो फिर भी बोतल तो सईद को लग गई थी। तो चलो अभी पिलाएगा बोतल। अभी पिलाई नहीं है सईद ने, पिलाएगा सईद। हाँ तो दोस्तों, मैं आ गया हूँ शेड नंबर 2 में। तो ज़मीर देखें कैसे बिल्कुल फिट खड़ा हुआ और साथ में तैयब भी, इधर खादम भी खड़ा हुआ है। तो इनसे पूछते हैं कि आज की क्या सूरत हाल है और आपको टेम्परेचर भी दिखाते हैं। हाँ ज़मीर सुना, कैसा है तू? अल्हम्दुलिल्लाह ठीक ठाक सर। फिट लगा पड़ा है? जी अल्लाह के करम से। अच्छा, तो तुम्हारे शेड की क्या सूरत हाल है? जी सूरत इस वक्त तो सही है, बेहतर है सर। कितने मारे हैं आज तुमने? आज 8 है। 8 मार दिए? जी। अच्छा, तो फीड कितनी लगाई है? फीड आज 25 बोरी। 25 बोरी चल गई है? जी हाँ। कल कितनी चली थी? कल 24। सही है। हाँ भी तैयब सुना। ठीक ठाक सर, आप सुनाएं? मैं ठीक ठाक हूँ, ढीले ढीले हो? मैं ठीक ठाक हूँ, ढीले ढीले हो, क्या बात है? कोई बात नहीं, वैसे तो परेशानी है तो बताओ। नहीं कोई परेशानी नहीं, आपके होते कौन सी परेशानी है? चलो सही है।
हाँ भी खादम मियाँ, जी सर जी। सुना कैसे है? अल्हम्दुलिल्लाह ठीक ठाक सर जी। तो क्या सूरत हाल है चारों शेडों की? अल्हम्दुलिल्लाह ठीक जा रहे सर जी। 4 नंबर का यार वजन कल मज़ा नहीं आया। मज़ा कराएगा सर जी एंड में इंशाल्लाह। चलो देखते हैं क्या बनता है। जी जी चलो सही है। ठीक है। हाँ दोस्तों, मैं अभी आपको टेम्परेचर भी दिखाता हूँ जो इस वक्त हमारे शेड का टेम्परेचर है। तो जैसे कि मैंने आपको बताया कि नमी ने बहुत जलील किया हुआ है, ह्यूमिडिटी जो है वो तो नीचे आने का नाम ही नहीं ले रही। तो मैं आपको दिखाता हूँ कि ह्यूमिडिटी इस वक्त कितनी है। ये आप देखें, इसकी 91 ह्यूमिडिटी है और 92 हो गई है और 31.5 टेम्परेचर है। तो ये चूज़ा आप देखें, इतना टेम्परेचर भी ज़्यादा है और नमी भी इतनी है, लेकिन चूज़ा बिल्कुल फ्रेश आप देख सकते हैं। कोई चूज़ा मुंह नहीं खोल रहा, कोई इसमें मसला नहीं है। तो आज दोस्तों, आज हमने जो है शेड नंबर 2 जो है ये फुल खोल दिए हैं। तो ये आप देख सकते हैं, वो पार्टीशन हमने वहाँ पे लगा दिए। तो ये सारा जो है हमने खोल दिया चूज़ा। खादम तुमने यार जल्दी खोल दिया चूज़ा। सर जो फीड चलाती थी लड़के ने आके, वो इसलिए खोल दिया मैंने आज। अरे यार इतनी जल्दी क्यों की? अभी तो 2 दिन और भी पड़ जाने थे। यही एक शेर ही खोला सर जी। तो 1 नंबर का नहीं खोला। वो बराबर थोड़ा गीला था पहले इधर, इसलिए खोला ही नहीं। चलो उसको फिर देखते हैं। मैं हूँ शेड नंबर 3 में, तो आपको शेड नंबर 3 का भी टेम्परेचर दिखाते हैं। आज खादम से भी मिलाते हैं, काफ़ी दिन हो गए हैं। खादम जो है वो शार्ट रहता है, तो आप उससे भी मिलाते हैं। तो पहले तो मैं आपको चूज़ा दिखाता हूँ शेड नंबर 3 का। तो आप देखें माशाल्लाह, ये है हमारा आज शेड नंबर 3 का चूज़ा, जिसका आज 23वां दिन चल रहा है। 22 दिन हो गया मुकम्मल। तो इस शेड का जो है सबसे अच्छा वज़न आया है। क्या सूरत हाल है? आज तो काफ़ी ज़्यादा गर्मी है। गर्मी ज़्यादा सर जी, असल में हवा बहुत चल रही है, जो वो बाहर बहुत ज़्यादा गर्म चल रही है। हवा काफ़ी ज़्यादा गर्म है। जी। अच्छा, तो पैड कितने चल रहे हैं? सर 30 सेकंड चल रहे हैं। 30 सेकंड कितने मिनट के बाद? पहले तो 5 चलते थे, अभी 3 करके आए सर जी। 3 मिनट के बाद? जी। यार इसमें तो नमी बहुत हाई हो जाती है। टेम्परेचर कंट्रोल नहीं होता सर, 33-34 पहुँच जाता। हाँ ये भी मसला है, क्या करें। इतनी पलियाँ तो लगाई हैं, कोई फ़ायदा नहीं हुआ पलियों से। पलियों का फायदा ही नहीं हो रहा, तो आपके सामने सर जी। नहीं, फ्लो तो काफ़ी तेज़ हो गया शेड का। फ्लो तो हुआ लेकिन टेम्परेचर नहीं गिर रहा, नमी गिर रही है। शेडों की मोडलिटी का है अंदाज़ा? इसका पता था जी, और दूसरों को पूछा नहीं मैंने। चलो सही है, मैं पूछता हूँ दूसरों से। हाँ बेगम शाह, सुना कैसा है तू? अल्लाह का शुक्र है। कैसा जा रहा है तेरा शेड? माशाल्लाह सही जा रहा है भैया। कितनी मोडलिटी हुई है? 3 मटल लिए 3 मोडलिटी। और फीड कितनी है? 26। 26 बोरी। जी तो तुम तो अभी तक माशाल्लाह नंबर ले रहे हो। माशाल्लाह सही है, सही जा रहे हैं, अल्लाह का शुक्र है। कल शेड नंबर 3 ने सबसे अच्छा वजन दिया ना, आपने भी देखा है। हमने ये जो शेडों में पलियाँ लगाई हैं गमशाद, इसके साथ कुछ फ़र्क पड़ा है टेम्परेचर में, हवा में? जी पड़ा है, बहुत फ़र्क पड़ा है। ज़्यादा काफ़ी फ़र्क पड़ा है। जी ऐसे मतलब खादम तो कह रहा है इतना फ़र्क नहीं पड़ा। माशाल्लाह सही पड़ गया है, हवा भी सही लग रही है। पहले हवा थोड़ी ऊपर जा रही थी, अभी नीचे आ रही है, नहीं लग रही है। चलो सही है। हाँ तो दोस्तों, ये था शेड नंबर 3। तो अभी हम चलते हैं शेड नंबर 4 में और वो भी आपको दिखाते हैं। हाँ तो दोस्तों, मैं हूँ शेड नंबर 4 में। ये आप देख सकते हैं शेड नंबर 4 का चूज़ा। थोड़ा सा वज़न में दूसरों से कम है। तो वैसे ओवरऑल चूज़ा माशाल्लाह बिल्कुल ठीक है, बाकी थोड़ी सी फीड में सुस्त है। हाँ खातून यार, इसका वज़न ज़्यादा कम क्यों आया यार? इसने फीड ही नहीं खाई सर जी इस टाइम। तो इनको खिलाओ ना फीड, इस तरह तो नहीं ना। फीड खिलाने से बात बनेगी ना। फीड खाएगा इंशाल्लाह। कैसे खाएगा? कोई तरीकाकार बताओ ना कि ये तरीका करो। पकड़ के सर जी मुँह में डाल के ऊपर से पानी डालेंगे।
नहीं इस तरह तो नहीं होगा ना, जो ये अपनी मर्ज़ी से खाए ना वो तो ज़बरदस्ती हो गई। अपनी मर्ज़ी से खाए ना वो तरीका बताओ क्या होना चाहिए। बस उसको मेडिसिन, कौन सी मेडिसिन इसे खिलाएं तो ये ज़्यादा फीड खाएगा? इसका ये लीवर वगैरह दे। लीवर तो वैसे ऑलरेडी चल रहा है, बाकी हमने इसे ग्रोथ प्रमोटर भी शुरू कर दिया है, तो बाकी रह गया अभी एसिड। तो अल्लाह खैर करेगा, एसिड का भी कुछ करते हैं, ये फीड पे वापसी आए। हाँ भी नबी बख्श सुना, ठीक लगा पड़ा ना? अच्छा कितनी मोटालिटी की है सुबह से अभी तक? 6-7 है। सही बताओ ना, एक बताओ, 7 है 6 है? 7 हैं? मोटालिटी। फीड कितनी चली थी तुम्हारे शेड की? 25 बोरी चलाई है यार 25 कम में यार, आज 27 बोरी कम से कम चलनी चाहिए थी। तो अभी जल्दी नहीं है, खाना ही कोई नहीं है। चलो करते हैं इसका कुछ, इसका जो है ना दिल नहीं करता ना, इसका भी दिल करवाते हैं। सही है। हाँ भाई शहाबुद्दीन तू सुना। सेट मैं अभी आपको टेम्परेचर भी दिखाता हूँ, इस वक्त कौन क्या टेम्परेचर चल रहा है। असल में नमी ने जो है ना जलील किया हुआ, नमी बहुत हाई हो जाती है आपको, जैसे कि मैंने 1 2 3 में दिखाई है, नमी 100 को छू रही है। दो में तो 100 हो ही गई है, समझ 99% नमी। तो अल्लाह खैर करेगा। दोस्तों गर्मी की सूरत हाल ये है कि आज हमने जो है पंखे 7 कर दिए हैं। पहले 2 दिन जो है 6 चलते रहे, लेकिन आज 23वां दिन है, मजबूरी में आके हमने 7 पंखे कर दिए हैं। तो टेम्परेचर अभी भी टूट नहीं रहा, बड़ी कोशिश कर रहे हैं, लेकिन असल में टेम्परेचर बाहर ही बहुत है। ये जो इलाका है ना, जिस इलाका जो सिंध का है, ख़ास तौर पे हैदराबाद हो गया, ठट्ठा हो गया, यहाँ पे ज़्यादातर नमी का बहुत इशू होता है। नमी की वजह से फिर टेम्परेचर भी ऊपर जाता है और नमी भी ऊपर जाती है, तो ये वजह है टेम्परेचर ना गिरने की। बाकी आपके सामने मुर्गी देखें माशाल्लाह कैसे इजी है, बिल्कुल इसे ऐसे जैसे पता ही नहीं है कि इतना टेम्परेचर जो है ये ऊपर जा रहा है। देखें कैसे इजी बैठा हुआ है चूल्हा अपनी मौज में, ये देखें कैसे अंगड़ाइयाँ ले रहा है, आप देख सकते हैं। तो मैं आपको टेम्परेचर दिखाता हूँ। हाँ तो दोस्तों ये है टेम्परेचर, इस वक्त 32 टेम्परेचर है, और देखें 91 नमी हो गई है। 4:17 है इस वक्त। तो ये थे हमारे चारों शेड।